Welcome to Learn for Exam. My name is Gurpreet Singh. In this video, we'll talk about colleges forms to be filled before and after the CAT exam. So let's start. एंड बिफोर स्टार्टिंग डोंट फॉरगेट टू हिट द लाइक बटन, जो नीचे यहाँ पर है ना लाइक बटन, उसको जरूर से प्रेस कर देना. सो विच कॉलेजेस टू टारगेट, फर्स्ट ऑफ ऑल हमें उसकी बात करनी चाहिए कि हमें कौन से कॉलेजेस को टारगेट करना चाहिए. सो अगर आप मॉक देते हैं, विच इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग, अगर आप कैट का मॉक नहीं दे रहे, फर्स्ट ऑफ ऑल यू विल नेवर नो कि आपका क्या स्कोर आने वाला है. मॉक की वजह से आपको पता लगेगा कि हाँ मेरा ये स्कोर आएगा. तो लेट सपोज अगर आपका स्कोर आ रहा है 95% के अराउंड, ठीक है, 95% के अराउंड आ रहा है, सो यू विल फिल समवेयर अराउंड 85 to 90% से लेकर 95 to 100% के बीच के कॉलेज के फॉर्म आप भरेंगे, ठीक है. और हर एक परसेंट के बीच का आप 2 से 3 कॉलेज के फॉर्म जरूर से भरिएगा. ऑलराइट, दिस इज हाउ यू विल सेव योर मनी. ओके, एंड इससे आपका क्या होगा, आगे का जो टारगेट्स है, लेट सपोज अगर आपके 95 आ रहे हैं और दी डे पे आपका शायद 85% आ जाए, या फिर 90% आ जाए, या फिर 93% आ जाए, आपके पास हर एक परसेंट का कॉलेज होगा. बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे करते हैं कि मेरी इतनी आ रही है, मैं नहीं भरना नीचे के. दैट इज लाइक अ बिग ब्लंडर. ऑलराइट, फिर आप दी डे पे ऐसे रह जाते हो कि मेरे पास तो कोई सर मैंने वो कॉलेज का फॉर्म नहीं भरा था, मेरे को उसमें मिलेगा, कभी नहीं मिलेगा, ये याद रखना, ठीक है. और इनके अंदर कौन से कॉलेजेस आते हैं इस पर्सनल के अंदर, वो भी मैं वीडियो बना दूंगा, इसके बाद वो आ जाएगी, सो डोंट वरी फॉर दैट. अभी हम बात करते हैं कि कौन से कॉलेजेस आपको भरने चाहिए पहले. सो फॉर्म्स टू बी फिल्ड बिफोर कैट के एग्जाम से पहले ही आपको जो फॉर्म भरने होते हैं वो 2 कॉलेज है, FMS और MDI. ये दोनों फॉर्म्स आपको भरने होते हैं. सो इनकी जो डेट्स हैं, कब लास्ट डेट होगी, उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना. नीचे जो लाल कलर का बटन है उसको जरूर दबा देना, ताकि, और साथ में जो घंटी वाला आइकन है उसको जरूर दबा देना, सो दैट जैसी वो वीडियो आए आपको पता लग जाए कि इसकी लास्ट डेट कब है. क्योंकि इनकी कोई मेल वेल नहीं आती आपको ऐसे स्पेशली कि FMS की लास्ट डेट अब ये आ गई है ऑल स्टफ, उसको आपको वीडियो के थ्रू ही पता लगेगा. सो प्लीज प्रेस द सब्सक्राइब बटन राइट नाउ, ठीक है. और MDI गुड़गांव सेम टू सेम यही कंडीशन रहती है कि आपको फॉर्म कैट से पहले भरना होता है, कैट एग्जाम से पहले. और कुछ फॉर्म्स ऐसे होते हैं जो कि आप कैट एग्जाम के बाद तो भर सकते हो, बट रिजल्ट से पहले भरने होते हैं, तो इसमें आप पैसे बचा सकते हो. लेट सपोज आपने कैट का एग्जाम दिया और आपको पता है आपका ठीक चला गया और आपकी इतनी परसेंटेज आ जाएगी, सो आप SPGN का फॉर्म भर सकते हो, DU के सारे फॉर्म्स भर सकते हो, वो वाले फॉर्म्स भर सकते हो, एंड इसमें आपके पैसे थोड़े बहुत बच जाते हैं. बट इनकी भी डेट्स होती हैं, वो भी डेट आपको वही हम बता देंगे चैनल के ऊपर, ठीक है. नेक्स्ट इज फॉर्म्स टू बी फिल्ड आफ्टर कैट एंड आफ्टर रिजल्ट. आप आफ्टर कैट और आफ्टर रिजल्ट भी भर सकते हो. दैट इज लाइक IMT, IITs, IMI, LSBIM, लाल बहादुर शास्त्री वाला, और भी बहुत सारे हैं, ठीक है, ऐसे कॉलेजेस. उनकी बहुत सारी लंबी लिस्ट है, तो वो मैं यहाँ पे नाम ले रहा, बट अभी स्पेसिफिकली आपको कुछ बता रहा हूँ, ठीक है. इन सब की भी डिटेल्स आपको हमारे चैनल पे मिल जाएगी, ठीक है. बट इनके ऊपर यू कैन वेट. अगर आपको एक कॉल आती है कि इसका फॉर्म भर दो एंड ऑल दैट स्टफ, तो आप इनको बाद में ही भर सकते हो. आपके लिए इंपॉर्टेंट कॉलेज ये होने चाहिए, SPGN, DU एंड FMS MDI. अगर आप इसको टारगेट कर रहे हैं तो आपको पहले ध्यान रखना है कि इनकी डेट ना निकले, इनको पहले से भर के रखना है. अगर आपने मिस कर दिया, मैं लिख के दे रहा हूँ, कुछ भी कर लो, आप प्राइम मिनिस्टर के बेटे भी हो, आपको नहीं मिलेगा इसमें एडमिशन अगर आपने फॉर्म नहीं भरा, ये याद रखना, ठीक है. सो प्लीज मेक श्योर सब्सक्राइब कर देना, एंड लाइक तो आपने दबाई दिया होगा इफ आई एम नॉट रॉन्ग. एंड बाकी हमारा कैट 2020 का क्रैश कोर्स स्टार्ट हो रहा है. अगर आपने अभी तक तैयारी नहीं करी है, स्टार्ट, इफ यू वांट सम बूस्ट, देन यू कैन कनेक्ट विद अस ऑन दिस नंबर ऑन व्हाट्सएप. एंड 7 सितंबर से हमारा बैच स्टार्ट हो रहा है, जिसमें सारी लाइव क्लासेस रहती है. वी हैव ट्रेमेंडस रिकॉर्ड ऑफ ग्रेट रिजल्ट्स फ्रॉम लास्ट 3 years बिकॉज वी आर दिस from last 3 years and we are teaching online. Okay, throughout हमने start ही online से किया हुआ है, ठीक है. So if you want to contact any information, you can WhatsApp on this number, and this is the fees, okay, of this कोर्स. एंड एनएमएस स्नैप का भी कोर्स हमारा स्टार्ट हो रहा है 7 सितंबर से ही. सेम नंबर पे आप डिस्कस कर सकते हो अबाउट द डिटेल्स ऑफ दिस कोर्स. द फीस इज 7499, या फिर आप वेबसाइट पे जाके डायरेक्टली एनरोल कर सकते हो, वहाँ पे आपको कोर्सेज दिख जाएंगे. ये सारे हमारे कोर्सेज लिस्टेड है, प्लस स्पेशल कोर्स अगर आपको कोई ई बुक चाहिए तो वो भी आपको वहाँ पे मिल जाएगी, लिस्टेड है, ठीक है. एंड टेस्ट सीरीज, सारी की सारी टेस्ट सीरीज भी आपको वहाँ पे मिल जाती है. एनएमएस स्नैप की जो हमारी एनमेट की जो स्पेशल टेस्ट सीरीज है, एडेप्टिव टेस्ट सीरीज, वो भी हमारी लॉन्च हो चुकी है, वो भी आप एनरोल कर सकते हैं, ठीक है. एडेप्टिव, ये द फर्स्ट वन एंड द ओनली वन इन द इंडिया जो आपको एनमेट की टेस्ट सीरीज, वैसे इंडिया क्या पूरे वर्ल्ड में, क्योंकि और तो कहीं मतलब कोई नहीं कराता है एनमेट की टेस्ट सीरीज जो कि अडेप्टिव हो, ठीक है, जिसमें आप अपने हिसाब से, आपके लेवल के हिसाब से आपको क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है. सो आप इसमें जरूर से हाईली रिकमेंड, अगर आप एनमेट के लिए अपेयर हो रहे हैं तो जरूर से इस टेस्ट सीरीज को लीजिएगा, और ताकि आपका स्कोर अच्छा आ सके. ओके, सो दैट्स इट, एंड यू कैन चेक आउट द रिजल्ट्स बाय आवर स्टूडेंट्स and their feedbacks on your screen. And don't forget to hit the button, like this video, share this video with all your friends, comment down below if you have a query, and don't forget to connect with us on YouTube, Facebook, Instagram, Telegram and Snapchat. Thank you very much. Have a lovely awesome day ahead. What I'm about to do, show